ये शिव पार्वती गुफा है। ये ओबरा में बहुत प्रसिद्ध है। ये देखिए गुफा के अंदर हम लोग चल रहे हैं। शिव पार्वती गुफा किए गए चमगादड़ उड़ रहा है। यहाँ बहुत ज्यादा जीव जंतु रहते भी हैं। लाइट वाइट की तो ये हाथी शिवरात्रि पे बना हुआ है प्राकृतिक। और एक ये देखिए दिव्य पत्थर है, इसकी आवाज एकदम पखावज की तरह है। देख भाई यही देखो है। ये नहीं, ये सिर्फ ये केवल ये ओनली फॉर यू। और जो भी यहाँ प्रखंड पुजारी आते हैं पूजा करने के लिए, सर्वप्रथम इसका वादन करते हैं। प्रणाम करो गोपाल। 15 मिनट तक वादन करेंगे और बाकी आइए धीरे धीरे देखो भैया। प्राकृतिक दृश्यों में बड़ा इसको देखिए बनवाया गया। बाद में जो है सभी भक्तों के महादेव के संजय आवाज है ना कुछ? अरे कुछ क्या सक्षम है वो इस पर। इसमें नहीं, केवल ओनली इसी में है ही है। ये बादन है। शिव पार्वती हमारी गुफा इसका नाम है। बहुत ही दिव्य जगह, भोलेनाथ के दरबार तक। और जैसे आप अपनी इच्छा भोलेनाथ के चरणों में रख सके। और इतना ठंडा है ना यहाँ पर, आप गर्मी में आए चाहे ठंडी में आए, नॉर्मल एकदम मौसम राजकुमार एक अस्थाई है यहाँ। राजकुमार हम लोग बात कर रहे हैं वही सुनाई दे रहा है। इसके अलावा किसी अपने आप में निराले हैं, इनकी बात अलग है। ये हो प्रभु। ये यहाँ पे नंदी भगवान है। वो पहले ये कुमार शिव पार्वती गुफा ओबरा में ये बहुत हर महादेव, हर हर महादेव। बाबा ये अद्भुत जगह एक छोटे से